बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओके जी, वेलकम बैक। सो देर आर सम क्वेश्चंस, यू नो, दिस क्वेश्चन नंबर 7, देन 9th, एंड देर वुड बी अनदर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, जिनमें यू विल बी यूजिंग अ सिंगल फार्मूला, इफ यू रिमेंबर, राइट? अ सिंगल फार्मूला इन द सेंस, यू पीपल हैव लर्न अबाउट दिस फार्मूला इन फर्स्ट ईयर, लेकिन दोबारा मैं रिकॉल करवा दूँ। देर वॉज अ फार्मूला, इफ यू रिमेंबर, 1 + cos 2x / 2 इक्वल्स टू cos² of x, remember? And there was a formula, 1 - cos 2x / 2 equals to sin² of x. Now what? Now see, what if you have, if they have given you this thing, you know, 1 - cos 2x, then what are you going to put instead of that? You'll be putting, 2 would go there, and you'll be putting 2 sin² x instead of this thing, 1 - cos 2x. Can you see this? Theek hai? And what if they have given you simply sin² of x, then you will be putting this thing, this whole thing in that place here. Can you see? So to learn these formulas is mandatory. Ye learn honge to aap ye questions kar sakenge. There would be a 10th part, usme isi tarah se formula use hoga, but that would be half angle. You know, what do I mean by half angle? Let me tell you. Okay, look at this. What if they have given me 1 + cos x, not cos 2x, 1 + cos x / 2, then what am I going to do? If here I have only 1x, then this would become half. Let me tell you this thing again. See, if they have given me 1 + cos x / 2, let us say, then I'll be putting it equals to cos² of x / 2. How? By using this formula, 1 + cos 2x / 2, I know, is equals to cos² of x, right? Okay, I have told you people this thing in detail even in class first year in chapter number 10, but still I'm telling you, look at this half angle formula. Agar aapko yaad ho, there, here it is 2 times, aur yahan pe ye 1 time hai. When this would become 1 time, this would be half. ठीक है, ये वाले का, ये वाला एंगल इसके हाफ है. सो इफ दिस इज 1, दिस वुड बिकम हाफ. क्लियर? तो इस क्वेश्चन नंबर 10 में हम ये वाला यूज करेंगे. ओके, नाउ लेट अस गेट स्टार्टेड. लुक एट क्वेश्चन नंबर 7. सी, एज आई टोल्ड यू, 1 - cos 2x / 2 इज इक्वल्स टू sin² of x. हियर आई हैव, दे हैव गिवन मी 1 - cos 2x ओनली. सो व्हाट एम आई गोना डू? आई विल बी पुटिंग इक्वल्स टू, यू नो, इंटेग्रल ऑफ, इट वुड बी 2 sin² x dx. आई होप दिस इज अंडरस्टूड. ये 2 यहाँ आके मल्टीप्लाई हो जाएगा. ठीक है जी, नाउ वट डू यू हैव टू डू? टेक आउट रेडिकल ऑफ 2, बिकॉज दैट इज़ अ कॉन्स्टेंट. और हमारे पास यहाँ रह गया रेडिकल के अंदर sin² x dx. कैन यू सी? ओके, नाउ sin² एंड रेडिकल वुड बी सॉल्व. सो वट एम आई गोना गेट फ्रॉम दिस? इट वुड बी रेडिकल ऑफ 2 इंटू इंटेग्रल ऑफ sin(x) dx. Integral of 2 sin(x) dx. Now let us solve it further. What was that? Radical of 2, integral sin(x) dx. And we all know that what is integral of sin(x)? It is -cos(x) + c. This would be the answer. What is c? Constant of integration. This is your final answer. Clear? Let us talk about the next question. Question number 9. Okay, now the same thing, as I told you, 1 - cos 2x / 2 equals to sin² of x. Kyunki sin² x ka aap direct integral nikal nahi sakte, you know. If it was if you were given, you know, simple sin(x), so aap uska -cos(x) integral likh lete, but this is now sin² of x, so you have to change it into some linear form, which is this. So what are you going to do? You are going to convert it. Ab this is simple sin² x, so iski jagah ye pura put ho jayega. It would be 1 - cos 2x / 2 dx, right? dx. Okay, now what am I going to do? I'll be separating the terms, 1/2 × dx - cos 2x / 2 dx. Remember, boys and girls, you cannot cut. कुछ बच्चे ऐसे भी मैंने देखे हैं कि वो इसको और इसको कैंसिल आउट कर देते हैं. नो, दिस इज पार्ट ऑफ द एंगल. ठीक है, दिस कैन नॉट बी कैंसल्ड आउट विद दिस. ओके, नाउ व्हाट? अगेन वी विल बी सेपरेटिंग. इसको हम बाहर ले जाएंगे, दिस इज कॉन्स्टेंट. ये 2 को भी हम बाहर ले आएंगे, दिस इज कॉन्स्टेंट. एंड दैट्स हाउ वी विल बी गेटिंग द सिंपली आंसर. एंड वट वुड दैट बी? 1/2 इंटेग्रल ऑफ 1 dx माइनस 1/2 इंटेग्रल ऑफ cos 2x dx.
Now simply find the answer. What would be integral of this 1? We all know integral of 1 dx is with respect to x, so x aa jayega minus 1 by 2. What about this? What is integral of cos of x? It is sin of x. Ab ye angle 2x hai to ye 2x aa jayega. But what more? You know, hame pata hai in integration we divide the further derivative. Further derivative of what? Further derivative of the angle. What is my angle over here? It is 2x. So 2x ka jo further derivative hoga, we all know 2x ka jo d by dx hoga. What would that be? It would be 2. So is 2 se ye puri term kya ho jayegi? Divide plus c. Clear? Now let us try down the final answer. What would that be? 1 by 2x minus sin 2x divided by 4 plus c. This is my final answer. I hope there is no confusion left. Clear? Okay. Now let me show you the solution. Okay, now there is a third part too, because it was, these were all relevant, so I thought, you know, let's get it done like that. Get it done like that. Okay, now eighth part, you can see this one. Kitna asaan hai, but of course, jo uski shakal hai, usse ye nahi lag raha that this would be easy. Look at the question carefully. This is natural log of x. What about this 1 over x into dx? What is this 1 divided by x? Do you remember? What is derivative of natural log of x? Kya derivative hai natural log of x ka? We all know. It is 1 divided by x. Hai na? So, which property was this? Which rule was this? That if the term is given along with its derivative, iska derivative is 1 over x. If derivative of natural log of x is given to us with the question, then what are we going to do by rule 1? Hame pata hai, hum power mein ek add bhi karenge aur usse divide bhi karenge. This was our rule 1. Remember? Let me remind you of that. Like, agar mere paas x square into nothing but dx diya hua, you know, 1 into dx diya hua. Now, 1 we all know is the derivative of this x. Agar is function ka derivative saath mein given hai, then it means this would be, the integration would simply be power mein ek plus kar lenge aur usse divide kar lenge plus c. Remember that? ठीक है, तो बिल्कुल उसी तरह व्हाट एम आई गोना डू, इट वुड सिंपली बी रेडिकल ऑफ नेचुरल लॉग ऑफ एक्स, क्योंकि दिस 1 ओवर एक्स इज डेरिवेटिव ऑफ दिस नेचुरल लॉग ऑफ एक्स, सो इनटू डीएक्स. सो व्हाट एम आई गोना डू बाय यूजिंग रूल नंबर 1, नेचुरल लॉग ऑफ एक्स जिसकी पावर 1 है बिकॉज देयर इज नथिंग, सो आई एम गोना ऐड 1 ओवर देयर एंड इट वुड बी डिवाइडेड बाय द सेम प्लस सी. व्हाट इज माय फाइनल आंसर? नेचुरल लॉग ऑफ एक्स होल स्क्वायर divided by, this is positive by the way, whole square divided by 2 plus c. This would be your answer. I hope there is no confusion left. ठीक है, एक और चीज़, अगर ये क्वेश्चन थोड़ा सा, यू नो, 3 मार्क्स का आ जाता है, विच इज़ लाइक चांसेस कम होते हैं, तो आप इसको यूँ भी लिख सकते हैं. ये क्या है? ठीक है, तो आप लिख सकते हैं कि by using, you know, f of x, ये जो हमारा फर्स्ट रूल था, होल रेस्ट पार n इंटू डी बाई डी एक्स ऑफ एफ ऑफ एक्स, यूँ लिख लें, या जैसे मैंने आप लोगों को स्लाइड्स में बताया है कैसे एफ डैश ऑफ एक्स अगर आपको साथ में गिवन इंटू डी एक्स, तो ये किसके इक्वल होता है? एफ ऑफ एक्स होल रेस्ट टू द पार n प्लस 1 डिवाइडेड बाई n प्लस 1. तो वो प्रॉपर्टी लिख के भी आप उसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं. ठीक है, डिपेंड्स ऑन द मार्क्स. ओके, नाउ हियर आर द सोल्यूशंस, आई एम गोना शो इट टू यू. वैसे तो ये डिटेल में मैंने डिस्कस कर लिया है, सो आई वुड नॉट बी डिस्कसिंग इट अगेन. This is your seventh part. You can take screenshot, right? This is your eighth part. ये छोटा सा, ठीक है, you can take screenshot. Then I'm gonna show you ninth part as well. Okay, now this is our ninth part. You can take screenshot. ठीक है जी, I hope done. Let us go to the next question. Okay. वन, ये वही क्वेश्चन है जिसका भी आई एक्सप्लेन इट टू यू पीपल, दैट व्हाट इफ आई हैव गिवन बाय देम. अच्छा, ये तो हमें फॉर्मूला पता है कि 1 प्लस 2 है, कॉस 2 एक्स डिवाइडेड बाय 2 इज, वी ऑल नो, कॉस स्क्वायर ऑफ एक्स. व्हाट इफ इंस्टेड ऑफ दिस 1 प्लस 2 कॉस 2 एक्स की जगह अगर मुझे सिंपल कॉस एक्स दिया हो. अच्छा, इस 2 को मैं यहाँ मल्टीप्लाई कर रही हूँ. अगर दिया हो तो दिस एक्स वुड बिकम हाफ, तो इट वुड बिकम 2 कॉस स्क्वायर एक्स बाय 2, राइट? वही मैं यहाँ पर रिप्लेसमेंट करूँगी सिंपली. सो व्हाट एम आई गोना डू, आप इसको रैशनलाइज भी कर सकते हैं, एक और तरीका भी है. यस, यू कैन इवन रैशनलाइज दिस, वो भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगी. सो व्हाट एम आई गोना डू, आई विल बी रिप्लेसिंग 2 कॉस स्क्वायर एक्स बाय 2. फार्मूला लर्न करने से ये होता है ना कि क्वेश्चन थोड़ा ज़्यादा आसान हो जाता है, आप कन्फ्यूज़ नहीं होते हो. इंटीग्रेशन में तुक्कों पर नहीं चलना. 2 कॉस स्क्वायर एक्स बाय 2 इंटू डी एक्स.
अब क्वेश्चन बिकेम वेरी सिंपल, 1/2 मैंने सेपरेट कर लिया. 1/cos क्या होता है वी ऑल नो इज secant, सो दिस वुड बिकम secant स्क्वेयर ऑफ x डिवाइडेड बाई 2 इंटू dx. नाउ वी ऑल नो, अगर तो आपने फॉर्मूले लर्न किए हैं तो इंटेग्रल ऑफ secant स्क्वेयर x dx क्या होता है, इट इज tan x प्लस c, राइट. सो यहाँ पे क्या होगा मेरे पास, यू कैन सी ओवर हियर व्हाट एम आई गोना डू, इट वुड बी 1 डिवाइडेड बाई 2 इंटू, व्हाट इज इंटेग्रल ऑफ secant स्क्वेयर ऑफ x, हमें पता है वो होता है tan ऑफ x, बट यहाँ पे इट इज़ x by 2, सो इट वुड बी x by 2 अगेन इंटू, मतलब नॉट इंटू, इनफैक्ट डिवाइड होगा. अब क्या चीज़ डिवाइड होगी फर्दर, डेरिवेटिव ऑफ दिस एंगल, है ना. अगर ये डेरिवेशन होती तो हम मल्टीप्लाई करते, बट दिस इज इंटीग्रेशन, सो वी विल बी डिवाइडिंग द फर्दर डेरिवेटिव ऑफ दिस थिंग. ठीक है, लेट मी राइट इट डाउन अगेन, जगह बहुत कम है. ओके, नाउ दिस बिकेम 1 डिवाइडेड बाय, ओके दिस वॉज 2 cos square x by 2 dx. Now what? 1 divided by 2 into secant square of x divided by 2 dx. Now simply find the integral. I'm going to change the color. So 1 divided by 2 into, this would be tan of x hota hai, lekin this is x by 2, to yahan pe bhi x by 2 aega, divided by further derivative of this x by 2. We all know x ka derivative, x divided by 2 ka derivative hota hai 1 divided by 2. जाहिर है, सो फर्दर डेरिवेटिव मेरा आ रहा है 1 डिवाइडेड बाय 2, मैंने उससे डिवाइड कर दिया बिकॉज दिस इज इंटीग्रेशन प्लस सी. नाउ दिस वुड बी रेसिप्रोकेटेड, तो ये क्या बन जाएगा, ये 1 बाय 2 पहले ही है, ये 2 ऊपर चला जाएगा, इट वुड बिकम 2 डिवाइडेड बाय 1 इंटू टेन ऑफ एक्स बाय 2 प्लस सी. कैन यू सी, ओके नाउ 2 एंड 2 कैंसल्ड आउट एंड दिस इज माई फाइनल आंसर, दिस वन इज माई फाइनल आंसर, टेन एक्स बाय 2 प्लस सी. क्लियर, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, मैं जल्दी जल्दी जानबूझ के नहीं गुजार रही, यू नो, ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आए एंड यू विल कैन डू अ लॉट मोर प्रैक्टिस ऑफ दिस. ये क्वेश्चन है, टेक द स्क्रीनशॉट, ठीक है, आई होप डन. ओके नाउ लास्ट पार्ट ऑफ टुडेज लेक्चर, वेरी सिंपल, बट इसमें ज़रा देखने में कितना कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, बस सिर्फ सोचना है. इफ़ यू रिमेंबर आवर थर्ड रूल, व्हाट वाज दैट, इट वाज इफ़, व्हाट इफ़ यू आर गिवन the derivative of the function which is in the denominator dx. और कैसे, क्या निशानी है, सेकेंड और थर्ड रूल में डिफरेंस ये है, यू नो दैट इन द डिनोमिनेटर देर वुड बी नो पावर एक्सेप्ट फॉर वन ऑफ द फंक्शन. यहाँ पे देखिए इसकी कोई पावर नहीं है, दिस इज जस्ट एफ ऑफ एक्स और इसका डेरेवेटिव ऊपर मौजूद है, तो इसका इंटेग्रल आपको थर्ड रूल में बताया था क्या है, नेचुरल लॉग ऑफ एफ ऑफ एक्स प्लस सी, रिमेंबर, है ना. वाई एम आई टेलिंग यू पीपल दिस थिंग हियर, बिकॉज यू कैन सी इन द डिनोमिनेटर देर इज नो पावर, इफ देर इज नो पावर ऑफ दिस होल टर्म विच इज ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी, और ऊपर हमें नजर आ रहा है ए एक्स प्लस बी. अब इसका डेरीवेटिव अगर तो ऊपर मौजूद होता तो हमारे लिए आसानी होती. नाउ लेट अस चेक व्हाट वुड बी डेरीवेटिव ऑफ ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी, लेट अस सी इसका डेरीवेटिव क्या बनेगा. ठीक है, व्हाट इज डेरीवेटिव ऑफ ए एक्स स्क्वायर, वी कैन सी इट वुड बी 2 ए एक्स प्लस, व्हाट वुड बी डेरीवेटिव ऑफ बी एक्स, वी ऑल नो बी इंटू 1 प्लस, व्हाट इज डेरिवेटिव ऑफ सी, जीरो. सो व्हाट इज द डेरिवेटिव नाउ, दिस वाज ओके बी एक्स, ओके नाउ व्हाट, आई थिंक आई हैव मेड सम मिस्टेक हियर इन टाइपिंग द क्वेश्चन, दिस इज 2 बी एक्स, क्वेश्चन में यहाँ पे ए एक्स स्क्वायर प्लस 2 बी एक्स है, सॉरी. सो आई एम गोइंग टू करेक्ट इट ओवर हियर, इट इज 2 बी एक्स, ठीक है. ओके नाउ ए एक्स स्क्वायर प्लस 2 बी एक्स प्लस सी का डेरिवेटिव ज़रा चेक करते हैं क्या है हमारे पास. ठीक है, क्या डेरिवेटिव बन रहा है इसका, ए बीइंग कांस्टेंट बाहर रहा, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव वी ऑल नो इज 2x प्लस 2 बी एक्स गिवन है, 2 बी बीइंग कांस्टेंट बाहर रहा, व्हाट इज डेरिवेटिव ऑफ एक्स, इट इज 1 प्लस डेरिवेटिव ऑफ सी वी ऑल नो इज 0, सो व्हाट इज द होल डेरिवेटिव, 2 ए एक्स प्लस 2 बी. ये चीज़ मुझे न्यूमिरेटर में अगर मिल जाए तो मेरा डेरिवेशन, मेरा इंटीग्रेशन आराम से हो जाएगा, दैट वुड बी नेचुरल लॉग ऑफ द डिनोमिनेटर, ऐसा ही है. सो आई वॉन्ट 2 ए एक्स प्लस 2 बी इन द न्यूमिरेटर, बट यू कैन सी आई जस्ट हैव ए एक्स प्लस बी इन द न्यूमिरेटर, सो व्हाट एम आई गोना डू, व्हाट इफ आई मल्टीप्लाई एंड डिवाइड दिस टर्म बाय 2, दिस वुड बिकम ओके नाउ 2 टाइम्स ए एक्स प्लस बी होल डिवाइडेड बाय दिस होल थिंग जो भी था आपके पास. एंड व्हाई एम आई डूइंग दिस, यू नो व्हाई आई मल्टीप्लाई दिस होल टर्म विद 2, दिस होल टर्म विद 2 टू गेट दिस थिंग. अगर मेरे पास इसका यू नो डेरिवेटिव ऊपर प्रेजेंट हो जाता है, देन सिंपली इट वुड बी नेचुरल लॉग ऑफ द डिनोमिनेटर,
Clear? So now what am I going to do? Now I'm going to start the solution. I'll be multiplying and dividing by 2. अच्छा फिर मैं बता रही हूँ, आप यहाँ पे प्रॉपर्टी भी लिख सकते हैं. पहले आप मल्टीप्लाई एंड डिवाइड बाय 2 करें, 2ax प्लस 2b. ये टर्म आप लिख लीजिएगा दैट मल्टीप्लाइंग एंड डिवाइडिंग बाय 2 इनटू dx. ओके नाउ व्हाट, दिस इज डन. नाउ व्हाट, ऑल यू हैव टू डू इज आप लिखेंगे यूजिंग, यहाँ नहीं लिखेंगे जाहिर है, आफ्टर दिस स्टेप यू हैव टू राइट इट डाउन दैट यूजिंग इंटेग्रल ऑफ एफ डैश ऑफ एक्स डिवाइडेड बाई एफ ऑफ एक्स डी एक्स इज इक्वल टू नेचुरल लॉग ऑफ एफ ऑफ एक्स प्लस सी. ये लिख लिया आपने, उसके बाद सिंपली यू नो गेट इट डन. गेट व्हाट डन? योर ओन इंटेग्रल. फाइंड द इंटेग्रल ऑफ योर ओन. क्या है वो? ये नाउ व्हाट वुड बी द सिंपली what would be simply my answer of this whole thing? क्या आंसर होगा इसका? डेरेवेटिव ऊपर मौजूद है. सिंपली इट वुड बी नेचुरल लॉग ऑफ ए एक्स स्क्वेयर प्लस बी एक्स प्लस सी होल प्लस सी. ये सी डैश कर लें इसको, बिकॉज यहाँ पे आपके पास सी यूज़ हुआ है, ताकि सेम यूज़ ना हो इसलिए आप इसको सी डैश कह लेंगे. कॉन्स्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन. ठीक है जी, नाउ दिस इज़ योर आंसर. आई होप दिस इज़ क्लियर. बहुत आसान क्वेश्चंस थे इसमें, लेकिन आपने बस उसको अच्छे से प्रैक्टिस करना है. दिस इज़ योर सॉल्यूशन. यू कैन सी दे हैव मिस्ड योर कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, वो आपने ज़रूर लिखना है. सी डैश मैं इसीलिए कह रही हूँ बिकॉज वी ऑलरेडी हैव सी इन द क्वेश्चन, सो विल बी यूजिंग इट एज सी डैश. क्लियर? ओके नाउ लेट मी गिव यू द असाइनमेंट्स. असाइनमेंट वुड बी डेफिनेटली यू हैव टू डू ऑल दिस पार्ट्स. इसमें कोई वो नहीं है, और मुझे असाइनमेंट्स बहुत ही लाइक यू नो वेरी फ्यू स्टूडेंट्स आर सेंडिंग मी देयर असाइनमेंट्स. प्लीज़ स्टूडेंट्स टेक इट सीरियसली. दिस एक्सरसाइज, दिस होल चैप्टर इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो प्लीज़ टेक इट सीरियसली एंड आई बी वेटिंग टू गेट योर असाइनमेंट्स इंशाल्लाह वेल इन टाइम. ओके, स्टिल इफ देर इज एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी फ्रीली. थैंक यू. अल्लाह हाफिज़.